सभी साथियों को जोहार। और आज का वीडियो और 2-3 दिन से वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ क्योंकि मेरा तबीयत बहुत ख़राब है और आवाज़ भी बहुत गला बैठ गया है, दब गया है, तो आवाज़ नहीं आ रहा है उतना। क्या करें, इस समय मौसम भी चेंज कर दिया है। हम लोग गाँव में भी बहुतों का तबीयत ख़राब हो रहा है और क्या कहेंगे, शायद मौसम का ही चेंज होगा, इसलिए खांसी बहुत ज़ोर से हो रहा है। सब गांव में देख रहे हैं खांसी, बच्चा सबको बीमार पकड़ रहा है और खांसी का मेरा तबीयत बहुत हालत ख़राब हो गया। वीडियो नहीं अपलोड कर पा रहे हैं और कहीं जा भी नहीं पा रहे हैं। ठंडा लगता है तो क्या करें भाई, एकदम जो ठंडा लगता है, ज़्यादा ठंडा होने के कारण ही मेरा शरीर कब बैठ गया या पता नहीं। सूखा खांसी कब तो नहीं निकल रहा है, सूखा खांसी हो रहा है लेकिन बहुत ज़्यादा हो गया है, गला बैठ गया है। तो सोचे कि आज को बैठे बैठे चलिए बताते हैं दोस्त सब लोग को कि वीडियो तो नहीं अपलोड कर पा रहे हैं। क्या करें भाई, आज को गए थे, कुछ काम था। कल को हम लोग के यहाँ जनता आपकी सरकार आपके द्वार पंचायत भवन में होने वाला है, तो उसी के ही में गए थे और आज को कुछ वहाँ पे टेंट उंट लगा था और टेंट उंट लगाया गया है। कल को होगा, कल सुबह से ही भीड़ भड़का होगा और हम लोग का गाँव का आदमी भी जाएगा। तो पता नहीं क्या क्या होगा वहाँ पे, कल को पता चलेगा। और कल को जाने के बाद ही कल का वीडियो हम वहीं का बताएंगे, आपको दिखाएंगे क्या क्या हुआ नहीं हुआ। आपके द्वारा आपकी सरकार चल ही रही है, लेकिन क्या करें, कितना तक काम होता है नहीं होता है वो तो कह नहीं पा रहे हैं, लेकिन कोशिश जारी है। बहुतों लोग कहते हैं कि काम बहुत का नहीं हुआ है, नहीं हो रहा है, तो देखते हैं कल को क्या होता है। वीडियो साहब अगर ज़िला से कोई नोडल पदाधिकारी आ रहे हैं तो शायद ज़रूर बताएंगे कि काम कहाँ तक होगा। गांव में पानी का समस्या या घर का समस्या बहुत बढ़ गया है भाई। तो क्या बोल रहे हैं, अब कल को बताएंगे। और अभी यही कहना चाह रहे हैं कि तबीयत बहुत ज़ोर से ख़राब है और थोड़ा बहुत जानकारी जितना भी यूट्यूबर क्रिएटर नया नया आए हुए हैं और हम भी नए हैं, जानकारी यूट्यूब से ही पता चल रहा है कि देखिए भाई, आजकल सब्सक्राइब जो करते हैं, अगर आप कोई अभी क्या बोलते हैं सुपर चैट वगैरह करके सब्सक्राइब करते हैं या लाइव आकर के कर रहे हैं, तो भाई बहुत लोग सब्सक्राइब करते हैं फिर अनसब्सक्राइब कर देते हैं। ये कैसे सपोर्ट है? ऐसा सपोर्ट तो नहीं होना चाहिए। और आपको सपोर्ट किए फिर आप सपोर्ट करके उसको अनसब्सक्राइब कर रहे हैं, तो क्या फ़ायदा सपोर्ट का। तो हम तो यही कहेंगे दोस्तों कि सब्सक्राइब करके अनसब्सक्राइब ना करें, सब लोग आगे बढ़ें। और अगर आप जिस को फॉलो किए हैं उससे सब्सक्राइब चाहते हैं ना, किसी कारण से नहीं सब्सक्राइब कर पा रहा है वो भी, तो आप उसको एक मैसेज कर दीजिए या उसका चैनल में आकर के आप कमेंट कर दीजिए भैया हमको भी सब्सक्राइब कर दे। तो ये सब ये बहुत खांसी है भाई। तो ये आपका सब्सक्राइब और दोस्ती भी बढ़ेगी, लेकिन आप सब्सक्राइब कर लिए फिर अनसब्सक्राइब कर रहे हैं, ये तो कोई बात नहीं हुआ। और पता नहीं नया नया अभी फीचर लॉन्च हो रहा है यूट्यूब में, 50 के बाद लाइव होगा, 50 सब्सक्राइब के बाद 100 के बाद क्या क्या, पता नहीं होगा नहीं होगा, लेकिन कहते हैं कि होगा। लेकिन हम तो कहेंगे कि अगर अपने ज़मीन स्तर पे आप लोग वीडियो बनाएं और ज़मीन स्तर से ही आप लोग को सब्सक्राइब बढ़ेगा। आप अपना रियलिटी दिखाइए, अपना क्या बोलते हैं परफॉर्मेंस दिखाइए और जितने भी आप अपने अंदर गुण है उसको प्रकट कीजिए, तो वही आपका काम देगा। और जो ज़मीन स्तर पे सब्सक्राइब करते हैं वो लोग अनसब्सक्राइब नहीं करेंगे। हम तो यही कहेंगे कि सब्सक्राइब करके अनसब्सक्राइब ना करें
ये बहुत ही गलत बात है। ये सपोर्ट नहीं माना जाता है। बढ़ना चाहते हैं सब लोग, लेकिन सपोर्ट नहीं मिलने के कारण नहीं बन पाते हैं। तो क्या करें भाई? आप लोग ज़रूर बताएं इसमें कि क्या सब्सक्राइब करके अनसब्सक्राइब करना गलत है कि सही है। और अभी जो मौसम चल रहा है, ऐसा मौसम है कि बहुत सारा बीमारी आ गया। आजकल देख रहे हैं हर गांव में क्या बोलते हैं, जो पथरी होता है पेट में, कहीं हो जाता है, पथरी होती है, बहुत सारा बीमारी हो रहा है। तो हम कहेंगे कि आप लोग भी थोड़ा सतर्क रहें। क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, इसका अनुभव कीजिए, डॉक्टर से सलाह लें। और अगर डॉक्टर से सलाह लेते हैं तो ज़रूर बचिएगा, काहे कि बहुत सारे ऐसे गरीब लोग हैं, इलाज करना असंभव है, क्योंकि पैसा सबके पास नहीं है। और इस साल तो ऐसा अकाल हो गया कि कहीं कहीं जगह तो धान भी नहीं लगाया गया है। तो ऐसा स्थिति आने वाला है कि आने वाला दिन में हम लोग खाने के लिए भी मुमताज रहेंगे। तो हम चाहते हैं कि पहले से ही सतर्क रहें, शरीर को ध्यान दें, काम कैसे करें, कहाँ से रोज़गार करें, ये सब चीज़ को लेकर के ध्यान देना है। सरकार क्या करती है नहीं करती है वो तो हम नहीं कह पाएंगे, लेकिन अपने स्तर पे कोशिश करना है कि हम लोग कैसे जिए। और एक चीज़ देखा जा रहा है कि झारखंड में, संताल परगना में ज़्यादा क्या बोलते हैं, जहीं भी देखिएगा दारू का सेवन कर रहे हैं, तो उससे भी बहुत सारा नुकसान हो रहा है। मैंने कई को देखा पी करके डेट कर गए हैं। तो ये चीज़ कम होना चाहिए। अब आदत भी है तो थोड़ा सुधारना तो होगा, काहे कि जीवन है, एक ही बार जीवन मिला है और मनुष्य के रूप में एक ही बार मिला है। पता नहीं आगे कौन देखा है, आगे आगे जन्म कहते हैं कि पूर्वज के लोग या कोई भी कहते हैं कि अगला जन्म में भी इंसान का रूप लिया जा सकता है, लेकिन पता नहीं अगला कौन देखा है। हम तो यही कहेंगे कि जो अभी हैं, अभी आप कैसे बच के रहिएगा, कैसे रहना है, कैसे जीना है, ये सीखिए। आपके बच्चे कैसे बढ़ेंगे, आपके परिवार कैसे अच्छे रहेंगे, इसके बारे में सोचना होगा। आप अगर इतना ही इसी ओदर के बारे में आप सोचते रहिएगा कि अगला जन्म में भी मेरा है, या अपने खुद के लिए भी सोचिएगा, तो ये उचित नहीं है। अपने के लिए कैसे सोचिएगा? आप आपका बच्चे के लिए ही सोचना होगा। आप अपना जीवन तो बिता चुके हैं, तो आपके बच्चे के लिए ही करना होगा और रखना भी होगा तो अपने बच्चे के लिए। अभी बहुत सारे लोग गांव के क्षेत्र में हैं कि अपने बच्चे के लिए कुछ नहीं रख पाते हैं, तो उसका हालत भी वही उसके पिताजी जैसा ही हो जाता है। तो ये सब देखना होगा। और हम तो यही कहेंगे कि स्वस्थ रहें और अच्छा से रहें, और मेरा चैनल को भी सब्सक्राइब करें। और आप लोग भी सपोर्ट करेंगे, आप लोग ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। मेरे पास एक भी कमेंट नहीं आता है, आप लोग का हम इंतज़ार करते हैं कि कोई कमेंट करे। ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे, जहाँ तक होगा ज़रूर आप लोग को हम भी सपोर्ट करेंगे। और जिस तरह का अगर होता है तो ज़रूर ना कुछ हम भी मदद करेंगे कि कैसे सब्सक्राइब करने के लिए। और क्या कर सकते हैं, हम लोग के क्षेत्र में बहुतों को हम भी मदद करते हैं दिन रात। और ऐसा चीज़ है, आज को एक मामा को लेके गए थे, उसका पीठ में फोड़ा हो गया था। तो फोड़ा हुआ कि पता नहीं काला काला निकल रहा था, बहुत सारा 12-13 साल का था। तो आज को ऑपरेशन हुआ और हमको भी सर्दी खांसी, पूरा खांसी होने के 3-4 दिन से बहुत खांसी हो रहा है। खांसी होने के कारण हम वहाँ बैठ नहीं पाए डॉक्टर के पास। हमको भी लगा कि हम वोमिटिंग कर लें, लेकिन ऐसा हुआ हम निकल के वहाँ से बैठ गए। ऑपरेशन मामा का हम 2 ही आदमी थे, तो फिर किसी तरह हम एडजस्ट किए, लेकिन पीठ में था उसका। और अच्छा खासा ऑपरेशन हुआ। अब देखिए डॉक्टर बोलता है कि ठीक हो जाएंगे जल्द ही, तो आशा करते हैं वो भी ठीक होंगे। और क्या कहें, और बहुत सारा ऐसा चीज़ है जो घटना घटी है हम लोग के साथ और हम देखते आ रहे हैं, और इस तरह का होता है। यही चीज़ बोल रहे हैं, स्वास्थ्य के बारे में ध्यान जरूर दें, खान पान पर ध्यान दें, अपना शरीर पर ध्यान दें, अपने बच्चे पढ़े लिखे आगे बढ़ें, सपोर्ट करें। सब लोग आगे बढ़ना चाहते हैं,
तब आज के लिए इतना ही। और आज का यही छोटा सा बताने के लिए आपके पास ये वीडियो बना रहे हैं। और कुछ नहीं, पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद।